देखो कितनी बारिश हो रही है। देखो मेरे कुर्ते पे ये तुम्हारे दुपट्टे का रंग लगा है, हल्का पीला हल्का सुर्ख, और तुमने फिर से मुझे अपने रंग में रंग दिया आज। वैसे ये दुपट्टा याद है तुम उस दिन जब तुम मुझे यूं छुप कर देख रही थी कपड़ों को रंगते हुए, तो अचानक असलम जो हम ही में से एक था तुमसे पूछ पड़ता है कि क्या काम है, और तुम चौंक कर बोलती हो कि ये दुपट्टा रंगवाना। तुम्हारी वो आवाज़ सुनकर मेरी नज़र तुम पे पड़ी और तुमने मेरी तरफ देखा। फिर असलम तुम्हें दाम बताने लगा तो तुमने उसे ठीक है कहकर फिर असलम को वो रौब में दुपट्टा देकर चली गई। और फिर महीने भर तुम उस दुपट्टे के चलते वहाँ आया करती, उस दुपट्टे के बहाने वहाँ आया करती और असलम से रौब में पूछती कि मेरा दुपट्टा तैयार हुआ या नहीं, और वो भी तुम्हें अपने रौब में जवाब देता कि नहीं। महीने भर बाद फिर एक दिन तुम आई और कहा कि मुझे लड़के वाले देखने आने वाले, मुझे दुपट्टा चाहिए कल सुबह। और आज तुम्हारी आवाज़ में वो रौब नहीं थी, आज बस एक नाउमीदी झलक रही थी, और मानो रिश्ते वाली बात तुम असलम को नहीं मुझे बता रही थी। फिर उसी शाम मैं तुम्हारे चौबारे पे तुम्हारे बाजार से लौटने का इंतज़ार कर रहा था। तुम आई और मुझे देखकर कहा कि आप यहाँ कैसे। मैंने दुपट्टा सामने किया और कह दिया ये देने आया हूँ। तुमने कहा अच्छा ठीक है, पैसे कल आकर ले ले। मैंने कहा ठीक है, और अनचाहे मन से जाने लगा। थोड़ी दूर चला ही था कि सामने उस बरगद के पेड़ के नीचे तुमने मुझे पीछे से रोका। मैं मुड़ा और तुमसे पूछा कि क्या हुआ, कहिए दुपट्टा पसंद नहीं आया क्या। तुम चुप रहे, मैं भी थोड़ी देर चुप रहा, बस इस इंतज़ार में कि जो बातें तुम्हारी नीचे झुकी आंखें चीख रही थी शायद वो अल्फाज तुम्हारे जुबान से भी सुन सकूं। पूछा कि क्या हुआ बताइए ना। तुमने जवाब नहीं, कुछ नहीं, बस चली गई। मैं फिर अनचाहे मन से लौट गया। फिर एक हफ्ते बाद तुम वापस आई और कहा असलम से कि ये लो दुपट्टा, ये रंग पसंद नहीं आया। मेरी तरफ देखा, रिश्ता ना होने की खुशी अपने मुस्कान और आंखों से जाहिर कर चली गई। इसी तरह धीरे धीरे कब मैं और तुम हम हो गए पता नहीं तेज। और ये कड़ा याद है, ये तुम्हारे पिताजी का है जो तुम उनके याद में पहना करती थी, और इसी कड़े को मुझे देखकर तुमने मुझसे इश्क का इजहार किया था। अपने सारे राज खुलकर मुझे बता दिए थे, और ये भी बताया था कि तुम्हारे पिताजी के उसे उतारने के बाद जब तुमने उनकी निशानी के तौर पर उसे पहना था तो उसे कभी नहीं उतारा, और आज वो तुम मुझे दे रही थी। और बस उसी पल उसी वक्त तेज और ताहिर एक हो गए, और फिर हर पल साथ रहने का वादा कर तुम ठहर गई उस रोज जब आज़ादी के बाद बंटवारे में भी तुमने साथ नहीं छोड़ा, और बस कहा कि हम निकाह कर लेते हैं, और सरहद के उस तरफ छोड़ आई अपना हर कुछ। और बस मेरा हाथ थामे हुए कुछ फैसले कर तुम ठहर गई मेरे साथ। हम दोनों ठहर गए एक दूसरे के साथ, एक दूसरे से रात भर बातें करने की, हर रात। और याद है तुम कैसे मेरी बातें सुनते सुनते सो जाया करती, मेरे कंधों पर अपना सिर टिकाए, और फिर मैं धीरे से थोड़ा सरक कर वहीं सो जाया करता था तुम्हारे पास, और बस तुम्हारी जुल्फों के साए में खोकर हमारे साथ हो रहा सब कुछ भूल जाता, और बस एक सुकून की नींद में चला जाता। देखो आज भी बस हम वैसे ही साथ हमेशा के लिए, उसी पेड़ के नीचे जहाँ तुमने मुझे पहली बार देखा था, और मैंने पहली बार देखा था तुम्हें, और पहली बार तुम्हारी आवाज़ सुनी थी। अब ये लोग जो सामने खड़े हैं हाथों में बंदूक लिए इन सफ़ेद कपड़ों के पीछे, जो आज भी रंगे तो हैं, बस फ़र्क ये है कि आज ये खून के छींटों से रंगे, किसी रंगरेज के रंग से नहीं। और शायद ये समझ गए थे कि हमारी मोहब्बत को तभी इन्हें भी हमें अलग करना गवारा नहीं, और ना ही इनकी बंदूक से निकली गोलियों को, जिनके कारण आज हम हमेशा के लिए एक हो जाएंगे। इतने सालों में कभी हमने अपने नाम बदले, कभी शहर, कभी खुद को, लेकिन आज के बाद हम आज़ाद हैं। हमारा मुल्क हमारे निकाह के रोज़ आज़ाद हुआ था, पर उसी दिन शायद हमारी आज़ादी भी छिन गई थी। पर अब हम आज़ाद एक साथ है, और अब हमें कभी बदलना नहीं होगा तेज। अब तुम और मैं बस तेज और ताहिर बनकर चैन से सोने वाले। और देखो हर रात की तरह आज भी तुम्हारा हाथ मेरे हाथों में है,
देखो हमने जो वादा किया था वो बस अब हमारे साथ अमर होना।